हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री राम। देखो आपको हम दिखाते हैं वैक्यूम क्लीनर, है ना, रोबो वैक्यूम क्लीनर। तो देखो घर की साफ सफाई करता है, पोछा लगा रहा है इस टाइम ये। देखो बहुत अच्छी चीज है, काम आसान कर देता है। ये है कि किसी के पास टाइम नहीं हो ना तो ये काम करता है। देखो किचन में जा रहा है, किचन में साफ सफाई करने, देखो टक्कर मारेगा ये। देखो ये पोछा लगा रहा है, बहुत अच्छा है ये। कोने की सफाई कर देता है।